दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा कि सोते वक्त हमें खर्राटे क्यों आते हैं? तो देखो, हालांकि खर्राटे आने के कई रीजन होते हैं, जैसे कि नाक बंद होना या फिर ज्यादा मोटापा। बट खर्राटे आने का मेन रीजन बताता हूँ। दरअसल हम जब ज्यादा रिलैक्स होकर सोते हैं तो हमारे गले की मसल्स ढीली पड़ जाती है। इससे हमारे गले और जुबान की मसल्स इतनी रिलैक्स हो जाती है कि हवा को बाहर निकलने के लिए बहुत कम रास्ता मिलता है, जिसकी वजह से हमारी मसल्स वाइब्रेट करने लगती है और उस वाइब्रेशन से कुछ आवाज निकलती है जिसे हम खर्राटे कहते हैं। और इस सिचुएशन में जब हम जितनी तेज सांस लेते हैं उतनी ही तेज मसल्स वाइब्रेट करती है और ज्यादा तेज खर्राटे आते हैं। और तू क्या सोच रहा था, बुढ़ापे की वजह से खर्राटे आते हैं?